फुसफुसा रही हों। हवा में दर्द भरी सिसकी थी। कहीं दूर से भेड़िए की हुआ हुआ जो ठंडी फिजा में गूंजती हुई खौफ का वादा कर रही थी। एक तन्हा साया चांद की हल्की रोशनी में धीरे धीरे जंगल की गहराई में कदम रख रहा था, परछाइयों के मुंह में गुम होता हुआ। अचानक अंधेरे में कोई चमक उभरी। झाड़ियों के पीछे से दो लाल चमकती आंखें। वो किसी दरिंदे की नहीं,